ओम शांति। वेलकम टू डिवाइन नेचर क्योर आर्ट ऑफ ब्रीदिंग सीरीज़ के दूसरे भाग में आज मैं आपको भस्त्रिका प्राणायाम की पूरी वैज्ञानिक विधि, सावधानी व लाभ सिखाऊंगा। योग व प्राणायाम करते समय मुख्य 4 चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है। पहली चीज़ है प्रिकॉशन, सावधानी, किसको करना किसको नहीं करना चाहिए। हर क्रिया योगासन सबके लिए नहीं है। योग व प्राणायाम ब्रीदिंग वात पित्त कफ के हिसाब से है, बीमारी के हिसाब से है, मेरी कैपेसिटी के हिसाब से है और रोग के अनुसार हमें करनी चाहिए। दूसरा है कितनी जो है पोस्चर, आपका टेक्निक है वो बिल्कुल स्टीक होनी चाहिए। अगर पोस्चर सही नहीं है तब भी नुकसान होता है, उससे लाभ नहीं मिल सकता आपको। तीसरा है टाइमिंग, कितनी बार करना चाहिए, कितनी देर करना चाहिए कोई भी क्रिया को। चौथा है प्रॉफिट, क्या लाभ उससे मिलता है, और लाभ भी पूरा तभी जाके मिलेगा अगर हम 3 चीज़ें हमारी पहली ठीक होंगी। तो प्राणायाम जो है भस्त्रिका, इसमें जो है तेज़ी से श्वास लेना व तेज़ी से श्वास को छोड़ना होता है। जैसे लोहार की धोकनी के में होता है, श्वास इनहेल भी एक्टिव और एक्सहेल भी एक्टिव, दोनों ही एक्टिव हैं इसमें। और इससे क्या होता है, जो भस्त्रिका प्राणायाम है, अब लाभ की बारी आती है कि इससे किस किस को करना चाहिए, कौन कौन इसको कर सकता है। जिनको भी साइनस की प्रॉब्लम है, नज़ला जुखाम रहता है पुराना, उनको ये क्रिया बिल्कुल हर रोज़ ज़रूर करनी ही करनी चाहिए। श्वास लेने की समस्या है, अस्थमा रहता है, उनको भी धीरे धीरे इस क्रिया को, अभ्यास को हर रोज़ बढ़ाना चाहिए। तीसरा है जिनका पाचन कमज़ोर है, ये जठराग्नि को जो हीट बढ़ाती है, जिससे क्या है जठराग्नि हमारी प्रज्वलित होती है, पाचन क्रिया दुरुस्त होती है। चौथा इसका जो लाभ है ये क्या है, ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना तीनों ही नाड़ियों का शोधन करती है, प्राण शक्ति को बढ़ाती है, जिससे जो है हमारे पूरे शरीर में सिर से लेके पैर के अंगूठे तक के अंगों पर प्रभाव इसका पड़ता है। पांचवा इसका लाभ है कि जिनको भी डॉक्टर ने कह दिया है कि ऑक्सीजन की कमी है तो आपने भस्त्रिका प्राणायाम करना है। जैसे ही भस्त्रिका प्राणायाम करेंगे आपके अंदर शरीर में प्राण शक्ति का विस्तार होगा। अगला इसका जो लाभ है, अगर कोई भी एमएनसी में काम करता है रात भर, या कोई बच्चा है जो रात भर स्टडी करता है, तो ऐसे में क्या होता है कि एनर्जी लेवल डाउन हो जाता है, नींद आने लगती है। तो फिर क्या करते हैं, चाय, कॉफ़ी, ग्रीन टी ये सब पीते हैं जो कि हार्मफुल है। ऐसे में आपने ब्रीदिंग टेक्निक का प्रयोग करना चाहिए। भस्त्रिका प्राणायाम आप जो है 2 से 3 मिनट करेंगे, आपके अंदर एनर्जी का संचार हो जाएगा। तो ये तो थे मुख्य लाभ। सावधानी, किसको इस ब्रीदिंग को नहीं करना चाहिए, ध्यान दें। जिनको भी हृदय की प्रॉब्लम, हार्ट डिजीज है, ब्लड प्रेशर हाई रहता है, पित्त की समस्या है, गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है, स्किन डिजीज है, नक्सीर आती है, नाक से खून आता है, हाथ पैरों में जलन रहती है, ऐसे लोगों को ये ब्रीदिंग नहीं करनी चाहिए। इस ब्रीदिंग को सर्दी में ज़्यादा करेंगे तो ज़्यादा लाभ मिलता है, लेकिन गर्मी में भी इसको हम कर सकते हैं। तो पहले ये तो लाभ और सावधानी थे। अब विधि के ऊपर आते हैं। किसी भी आप ध्यानात्मक आसन में बैठ जाएं, नीचे नहीं बैठ सकता तो कुर्सी पे बैठ जाएं, या कुर्सी पे बैठ के कर सकते हैं। कमर गर्दन आपने सीधा करना है इसमें, क्योंकि हमारी स्पाइन में जो है दोनों तरफ 32 नर्व्स निकली हुई हैं, जो कि हमारे लीवर, किडनी, पैनक्रियाज, हार्ट, लंग सब तक पहुंचती है। तो ये जो है भस्त्रिका प्राणायाम या और भी जितने भी ब्रीदिंग टेक्निक्स हैं, उनसे हमारे नर्वस सिस्टम का प्यूरिफिकेशन होता है। इसलिए प्राणायाम से हमें बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। अब टेक्निक के ऊपर आते हैं कि किसको करना कैसे है। देखिए, ऐसे बैठ जाएं, अब प्राणायाम मुद्रा लगाइए,
दाएं हाथ को प्राणायाम मुद्रा। प्राणायाम मुद्रा कैसे लगाते हैं? अंगूठे के मूल भाग में पहली 2 उंगलियों को मोड़ के लगा लें, 2 उंगली सीधी, अंगूठा भी सीधा। अब अपनी रिंग फिंगर को लेफ्ट नोस्ट्रल पे रखेंगे और हम राइट नोस्ट्रल से पहले श्वास को बाहर निकालेंगे और फिर जो है श्वास को थोड़ा तेजी से लेंगे और छोड़ेंगे। देखिए कैसे। राइट नोस्ट्रल से हमने 20 से 30 बार क्रिया को तेजी से श्वास लेना, तेजी से छोड़ना है। इनहेल एक्टिव, एक्सहेल भी एक्टिव इसमें रहेगा। और क्रिया 20 से 30 बार होने के बाद आपने श्वास को पूरा अंदर भरना है और आंतरिक कुंभक में तीनों ही बंद लगाने हैं, त्रिबंध लगाना है। फिर जितना हो सके उतना रुके और फिर हम लेफ्ट नोस्ट्रल से एक्सहेल करना है। इसी तरह से हमने 20 से 30 बार जो है लेफ्ट नोस्ट्रल से करना है। लेफ्ट नोस्ट्रल से देखिए कैसे करेंगे। अब अंगूठे को आप जो है अपने राइट नोस्ट्रल पे रखेंगे और लेफ्ट नोस्ट्रल से आप जो है इनहेल एक्सहेल करेंगे। पहले श्वास को बाहर निकालेंगे फिर से इसी तरह से आप जो है आंतरिक कुंभक में रुक के त्रिबंध लगाए और थोड़ा जितना हो सके उतना आपने रुकना है। इसमें अक्सर गलतियां कहाँ करते हैं कि इसमें पेट को चलाते जैसे कपालभाति करते, ये नहीं करना, ये बिल्कुल गलत प्रोसेस है। आपने अपने लंग्स को चलाना है। अब दोनों नोस्ट्रल से हम करेंगे। देखिए उसमें कैसे करना है कि गलती यहाँ करते कई कंधों को, ये भी गलत है। पेट को नहीं चलाना है, आपने अपने लंग्स को चलाना है। ब्लड सर्कुलेशन आपके लंग्स से होता है, पेट में डाइजेशन होता है, तो पेट को नहीं चलाना आपने, ये ध्यान रखें बिल्कुल। अब देखिए दोनों नोस्ट्रल से हम कैसे करेंगे। श्वास भरिए, निकालिए पूरा, अंतकरण में कहीं समय का पंछी चुग ना जाए दाना, कहीं लुट ना जाए सांसों। इस तरह से आप जो है विश्राम करके क्रिया करके फिर शांत हो जाए और फिर से क्रिया को दोहराना है। कितनी दफा करना चाहिए? सामान्य एक, जब कोई भी बिगिनर होता है, बिगिनर साधक है, तो उसको जो है 4 से 5 बार आवृत्तियों को दोहराना चाहिए। और जैसे जैसे आप जो है आगे बढ़ते जाते हैं तो इस आवृत्ति को आपने बढ़ाते हुए जाना है। पहले बगैर कुंभक के करें और फिर जैसे जैसे आपका अभ्यास बढ़ जाता है तो त्रिबंध के साथ कुंभक लगा के आप करेंगे तो इससे बहुत बढ़िया अमेजिंग रिजल्ट मिलता है। लेकिन सावधानी के पूर्वक आपने करना है। तो एक बार मैं और दिखा देता हूँ अपने कैसे करना है। देखिए आपने अपने पेट को बिल्कुल भी नहीं चलाना है, ध्यान देंगे, आपने लंग्स को चलाना है।
इस तरीके से आपने तेजी से श्वास लेना, तेजी से श्वास को छोड़ना। बहुत तेजी से भी आपने इस क्रिया को नहीं करना। एक बार और सावधानी सुन लें, जिनको भी अस्थमा ज़्यादा है, हृदय रोग है, कोई ऑपरेशन किया है, गले में ज़्यादा प्रॉब्लम है, बीपी हाई रहता है, उनको ये क्रिया को नहीं करना। तो क्रिया को करिए, रोज मस्त रहिए, खुश रहिए और प्रकृति व का इशारा समझ लीजिए कि जो भी वर्तमान समय है वो हमें संदेश दे रहा है कि आप जो है परमात्मा भगवान की शरण में आ जाएं, प्रकृति में की शरण में आ जाएं। इसी से ही सर्व का भला होगा। आज के लिए इतना ही, अगली ब्रीदिंग में मिलेंगे। ओम शांति। मेरे चैनल डिवाइन नेचर क्योर को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।